आज मुझे बहुत खांसी आ रही थी तो मेरे मम्मी ने बोला कि मैं तुम्हें बेसन का शीरा दे देती हूँ, उससे ठीक हो जाएगा। तो आज चलिए हम लोग बेसन का शीरा बनाते हैं। उसके लिए 1 चम्मच घी डालिए। 1 चम्मच घी लिया है तो करीब 4 चम्मच के बेसन लीजिए। अब बेसन को घी में डालकर ब्राउन होने तक भून लें। देखिए ये ब्राउन हो गया हल्का सा। अब इसमें स्वाद के लिए इलायची पाउडर डालिए। अब इसको फिर से 1-2 मिनट के लिए भून लें। अब इसमें कटे हुए बादाम डालिए। अब इसमें 1 कप भर के पानी डालिए। अब इसमें 4 टीस्पून गुड़ डालिए, जैगरी। जैसे किनारों से घी छोड़ने लगे वैसे ही इसको बंद कर दीजिए। इसकी कंसिस्टेंसी पतली रखनी है। अब इसे गरम गरम पी लें।